एक ट्रक वाले की बोरी से एक शकरकंद सड़क के किनारे गिर गया। बारिश से मिट्टी नरम हुई और उसमें से छोटा अंकुर निकल आया। कुछ दिनों में पौधा उगने लगा। दो गिलहरियां रोज पास के पेड़ से पानी लाकर रूट्स पर डाल देती थीं। धीरे धीरे पौधा मजबूत हो गया। गिलहरियां सोच रही थीं कि इसके पास एक छोटा घर बनाएंगी। लेकिन तभी ट्रक वाला वापस आया और पौधे को खोद कर ले गया। गिलहरियां दुखी हो गईं क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।